हेलो दोस्तों, जैसे कि वीडियो के टाइटल और थंबनेल से आप समझ ही गए होंगे कि ये वीडियो किस बारे में होने वाली है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल राजकार के व्लॉग्स में। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं। ये जैसे कि आप बॉक्स देख सकते हैं, मैंने ये बोट की ऑफिशियल वेबसाइट से मंगवाया है। तो दोस्तों अभी ऑफ़र चल रहा था, तो मुझे ये 999 में मिल चुका है। तो वैसे आपको ये 1499 का मिलेगा या 1299 का मिलेगा या 1399, ये डिस्काउंट चलता रहता है। डिस्काउंट पे डिपेंड करता है या ऑफ़र पे डिपेंड करता है कि कितने का मिलता है आपको। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं बॉक्स, इसकी पैकिंग कुछ इस तरह है। तो इसको हम यहाँ से ओपन करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, ये हमें एक बॉक्स मिल गया इसके अंदर। इसमें हमारा स्पीकर है स्पेशल। तो अभी ये इस बॉक्स को हम रख देते हैं साइड में। तो ये बॉक्स देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी पैकिंग है इसकी। तो अभी इसकी यहाँ सील है, यहाँ से ओपन करते हैं। पहले इसकी कॉन्फ़िगरेशन पढ़ लेते हैं क्या क्या है इसमें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं 10 वाट स्टीरियो इमर्सिव एक्सपीरियंस, 10 वाट का स्पीकर है इसमें, और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी दी हुई है 5.0। मल्टीपल कनेक्टिविटी मतलब आप इसको 2-3 मतलब अलग तरह के यूज़ कर सकते हैं। ब्लूटूथ से भी यूज़ कर सकते हैं आप इसको, और ऑक्स भी लगा सकते हैं इसमें। और वाटर रेसिस्टेंट है ये। स्मूथ इंटीग्रेटेड कंट्रोल, TW स्पीकर, ग्रेटर इम्पैक्ट, पावर पैक, 2200 mAh की बैटरी है इसकी, और अप टू 12 आवर्स नॉन स्टॉप प्लेबैक भी इसमें देता है ये। तो दोस्तों अभी तो मैंने ये मंगवाया, या देखते हैं इसको यूज़ करके कितना बैटरी चलती है इसकी। दोस्तों यहाँ से इसको ओपन करते हैं। ये ओपन हो गया। ये हमारा मेन स्पीकर है, इसको रखते हैं साइड में। इसके अंदर ये पैकेट है, और कुछ भी नहीं है इसके अंदर। तो दोस्तों इसमें देखते हैं हम क्या है। 1 ईयर वारंटी मिलती है इसमें आपको। ये कुछ नोट्स दिए हुए हैं इससे रिलेटेड, ये भी कुछ मेन्यू है इससे रिलेटेड। इसको रख देते हैं साइड में। इसको दोस्तों संभाल के रखिएगा, 1 ईयर वारंटी है इसमें, अगर कुछ भी प्रॉब्लम होती है। और ये हमें देखिए डेटा केबल और एक ऑक्स दे रखी है, इसको हम यूज़ कर सकते हैं डेटा केबल चार्ज करने के लिए। सो ये हमारा ओपन करते हैं हम स्पीकर। दोस्तों बिल्ड क्वालिटी तो मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है इसकी, और मैंने ब्लैक में मंगाया, ब्लैक में काफ़ी अच्छा लगता है। ये हैंग करने के लिए हमें दिया हुआ है। ये ओपन करते तो हम यहाँ से, ये हमें चार्जिंग के लिए पॉइंट मिल जाते हैं इसमें। 3 पॉइंट दिए हुए हैं, ऑक्स के लिए भी पॉइंट दिया हुआ है इसमें, और ये एक पॉइंट दिया हुआ है डेटा वो चिप डालने के लिए। यहाँ पे आप SD कार्ड भी लगा सकते हैं, और एक तरफ आप चार्जिंग कर सकते हैं, और यहाँ से ऑक्स लगा सकते हैं। तो 3 हमें केबल दी हुई है यहाँ पे। इसको हम क्लोज़ कर देते हैं। अभी बोर्ड की यहाँ पे ब्रांडिंग दी हुई है। यहाँ पे दोस्तों हम इस तरफ देखें तो यहाँ पावर ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है। यहाँ पे आपको वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन, और यहाँ स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन दिया हुआ है। तो दोस्तों इसको ऑन करते हैं अभी। Power on. दोस्तों You've इसको plugged into Nirvana. ऑन करने के Your लिए device हमें is ready to pair. इसको ऑन करने के लिए हमें इसको जो पावर बटन है इसको थोड़ी देर दबा के रखना होता है। दोस्तों अभी ये हो चुका है ऑन। दोस्तों चलिए अभी मैं आपको इसकी वॉइस क्वालिटी भी सुनाऊंगा थोड़ी देर में, तो इस वीडियो को बने रहे अगर आपको वॉइस क्वालिटी सुननी है तो इसकी। तो चलिए दोस्तों सुनते हैं इसकी वॉइस क्वालिटी कैसी है इसकी। वॉइस सुनाता हूँ कि इसकी वॉइस कैसी है। मैंने अपना माइक भी इसके साथ में रख दिया ताकि आपको और अच्छी वॉइस इसकी सुनाई दे। तो इसको ऑन करते हैं अभी। Power on. You've plugged into Nirvana. Your device is ready to pair. दोस्तों मैं अभी इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करने जा रहा हूँ। जब आप अपना ब्लूटूथ ऑन करेंगे तो इसमें स्टोन 350 लिखा हुआ आएगा, उससे आपको कनेक्ट कर लेना है।
You're now connected to Boatstone. अभी आप बोट स्टोन से कनेक्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों अभी मैं एक सॉन्ग आपको चला के सुनाता हूँ, इसकी वॉइस कैसी है। यहाँ से आप इसकी वॉइस बढ़ा सकते हैं। Maximum volume. Invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause tomorrow's gonna make a right. We're just doing what we're feeling right now. So Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cops. We're just doing what we're feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the roof all by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get, so what the hell? What the hell? So what the hell? So what the hell? तो दोस्तों जैसे आपने देखा इसकी वॉइस क्लियरिटी, और अगर आप एक छोटे कमरे में हैं तो इसकी वॉइस काफ़ी अच्छी है एक छोटे रूम में पार्टी करने के लिए। तो दोस्तों यही सब था इसके बारे में। इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। तो दोस्तों आप सब कुछ देख ही चुके हैं इस स्पीकर के बारे में। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, और ऐसी ही वीडियो या एविएशन से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं ऐसे किसी अगले व्लॉग में दोस्तों। टिल देन कीप शेयरिंग, कीप सब्सक्राइबिंग। टाटा बाय बाय।